हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग काफी अच्छे होंगे। मैं अभिषेक राव, रीजनिंग एजुकेटर, आप सभी लोग का वेलकम करता हूं वाईफाई पढ़ाई पर। सभी लोगों से मैं यही बोलना चाहता हूं कि मैं आप सभी लोगों के बीच में जितनी भी वीडियोस लेकर आता हूं, कहीं ना कहीं ऑथेंटिक न्यूज और बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट लेकर आता हूं, जो कि आप सभी लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है। सभी लोग चैनल से जुड़िए, सभी लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आज मैं आप सभी लोगों के बीच में लेकर आया हूं एसएससी सीएचएसएल 2021 टीयर थर्ड में किस तरीके के टाइपिंग टेस्ट होते हैं, क्या स्किल टेस्ट होता है। बहुत से स्टूडेंट हैं जिनको अभी तक क्लियर ही नहीं हो पाया कि सर टाइपिंग टेस्ट कौन कौन सी पोस्ट के लिए होगा, स्किल टेस्ट कौन सी पोस्ट के लिए होता है, क्या मुझे स्किल टेस्ट देना होगा, क्या मुझे टाइपिंग टेस्ट, इनमें डिफरेंस क्या है। और मतलब सब कुछ यहाँ पर पूरी डिटेल में चर्चा करूंगा कि एसएससी सीएचएसएल टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट डिटेल के बारे में यहाँ पर आप लोगों को चर्चा करूंगा। इसी तरीके से एसएससी सीएचएसएल स्किल टेस्ट कंप्लीट डिटेल के बारे में चर्चा करूंगा। थोड़ा सा इस बार 2022 वाले जो है उनको पैटर्न थोड़ा सा चेंज हुआ है। अब आप सभी लोगों को कहीं ना कहीं स्किल और टाइपिंग टेस्ट के बारे में फिर भी जानना ही होगा, क्योंकि आपको भी देना है टीयर सेकेंड में। तो आप सभी लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए, और सभी लोग समझिएगा, चाहे 2021 वाले हो चाहे 2022 वाले। अब आप सभी लोगों को यहाँ पर मैं डिटेल में थोड़ा सा यहाँ पर बता देता हूँ कि भारत सरकार और उनके संलग्न अधीनस्थ मंत्रालय, विभाग, कार्यालयों के लिए कर्मचारी चयन आयोग, एसएससी, संयुक्त उच्चतर माध्यमिक, सीएचएसएल 10+2 स्तर की परीक्षा, लोअर डिवीजन क्लर्क, एलडीसी जूनियर सचिवालय सहायक, जेएससी पोस्टल असिस्टेंट या सॉर्टिंग असिस्टेंट, डेटा एंट्री ऑपरेटर पदों के लिए आयोजित कराते हैं। एसएससी सीएचएसएल का सबसे पहले तो मैंने आप सभी लोगों को ये बता दिया कि आप लोग कौन कौन सी पोस्ट पर जाएंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते होंगे कि एसएससी सीएचएसएल तीन स्तरीय परीक्षा है, जिसमें तीन परीक्षा होती है। टीयर फर्स्ट आपको ऑनलाइन एग्जाम में भाग लेना होगा, जिसमें मल्टीपल चॉइस प्रश्न देखने को मिलते हैं, जबकि टीयर सेकेंड में हिंदी या अंग्रेजी भाषा में एक वर्णनात्मक पेपर शामिल होगा। लेकिन 2022 का पैटर्न थोड़ा सा मतलब चेंज कर दिया गया है, और दो स्टेप में ही आपकी परीक्षा होगी, जिसमें डिस्क्रिप्टिव हटा दिया गया। तो अब आप सभी लोगों को जो 2021 वाले हैं जिनको अभी देना है, वो लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। सीएचएसएल टीयर फर्स्ट, टीयर सेकंड परीक्षाओं को पास करने के बाद आपको टीयर थर्ड परीक्षा उत्तीर्ण करनी होगी। तो 2021 वालों को आप टीयर थर्ड पे ज्यादा फोकस करना है। ये तो मैं 2021 का आपको पैटर्न बता दिया, ये पैटर्न था। अब आप सभी लोगों को बता देता हूं कि जो सरकारी नौकरी की ओर आपका अंतिम चरण है, टीयर टीयर थर्ड। टीयर थर्ड केवल डीयू, एलडीसी, कोर्ट क्लर्क, पोस्टल असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट उम्मीदवारों के लिए दिया जाना आवश्यक है। दो प्रकार के परीक्षण एसएससी द्वारा अंतिम चरण टीयर थर्ड में दिया जाता है, स्किल टेस्ट एंड टाइपिंग टेस्ट। लेकिन अभ्यर्थियों को दोनों परीक्षा देने की आवश्यकता नहीं, या तो उन्हें स्किल टेस्ट देना होगा या तो उन्हें टाइपिंग टेस्ट होगा। अगर वह कट ऑफ क्लियर करते हैं और वो एलिजिबल है तो वो दोनों टेस्ट दे सकते हैं। ठीक है, कुछ स्टूडेंट होंगे जिनका आप अभी 2021 का जो रिजल्ट आया उनका तीनों लिस्ट में नाम है, तो वो कट ऑफ में आना चाहिए। ठीक है, कट ऑफ अलग अलग जाते हैं। आप सभी लोगों को बता देता हूँ, एलडीसी, जेएसए, पोस्टल सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए आपको सीएचएसएल टाइपिंग टेस्ट देना होगा, और जबकि डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आपको एसएससी स्किल टेस्ट देना होगा। अब मैं आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट के बारे में बताता हूँ, और यहाँ पर आप लोगों को एसएससी स्किल टेस्ट के बारे में बता देता हूँ। टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट डिटेल में आप सभी लोग बता देता हूँ। ये जो मैंने पैटर्न बताया वो 2021 का बताया, 2022 में न्यू पैटर्न आया है ना, जिसमें डिस्क्रिप्टिव हटा दिया गया। अब आप सभी लोगों को यहाँ पर बता देता हूँ कि टाइपिंग टेस्ट के बारे में बता देता हूं कि उम्मीदवारों के लिए अंतिम चरण होगा। इस अंतिम चरण में उम्मीदवारों को टाइपिंग टेस्ट उत्तीर्ण करना अनिवार्य है। इसके बाद ही उम्मीदवार भारत सरकार के तहत सरकारी नौकरी पाने का सपना पूरा कर सकता है। एसएससी सीएचएसएल टाइपिंग पूरा परीक्षा केवल क्वालिफाइंग है। ठीक है, केवल क्वालिफाइंग है। एसएससी सीएचएसएल की टाइपिंग टेस्ट का माध्यम हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में किया जाएगा। इसी तरीके से आप दोनों में से कोई भी भाषा टाइपिंग टेस्ट के लिए सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन कब? जब आप फॉर्म भरते समय ही आपको ये भाषा का सिलेक्शन करना पड़ता है। टाइपिंग टेस्ट के दौरान आपको सिलेक्शन का ऑप्शन नहीं मिलता है। यह उम्मीदवारों की टाइपिंग स्पीड और एक्यूरेसी का परीक्षण करने के लिए एक कंप्यूटर आधारित परीक्षण होगा। आवेदकों को 10 मिनट की समय अवधि में दिए गए टेक्स्ट पैराग्राफ को टाइप करना होगा। ठीक है, ये टाइपिंग टेस्ट के बारे में बता रहा हूँ। साथ में आप सभी लोगों को, जैसे अंग्रेजी माध्यम वाले हैं तो अंग्रेजी माध्यम के लिए चयन करने वाले अभ्यर्थियों को टाइपिंग स्पीड 35 शब्द प्रति मिनट होगी। 35 डब्ल्यूपीएम की स्पीड, टाइपिंग स्पीड का मतलब आपको 10 मिनट में लगभग 1750 की डिप्रेशन चाहिए।
जबकि हिंदी माध्यम के लिए चयन करने वाले अभ्यर्थियों की टाइपिंग स्पीड 30 शब्द प्रति मिनट WPM होनी चाहिए। 30 WPM की टाइपिंग स्पीड का मतलब आपको 10 मिनट में लगभग 2000 की डिप्रेशन चाहिए। ठीक है, आप लोग देख पा रहे होंगे, इंग्लिश और हिंदी वाले ध्यान दीजिएगा। आपकी टाइपिंग स्पीड इस बात पर भी निर्भर करती है कि आपको 10 मिनट में दिए गए पैसेज में एक्यूरेसी के साथ कितने शब्द टाइप किए हैं। आपको दिए गए समय में मैक्सिमम एक्यूरेसी के साथ दिए गए पैसेज को पूरा करने का प्रयास करना चाहिए। आप सभी लोगों को यह भी बता देता हूं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसके बारे में। फिजिकली हैंडीकैप्ड उम्मीदवारों के लिए जो दावा करते हैं कि वे शारीरिक अक्षमता के कारण टाइपिंग टेस्ट देने के लिए स्थायी रूप से अनफिट है, आयोग की पूर्व स्वीकृति के साथ उन्हें टाइपिंग परीक्षण में उपस्थित होने और क्वालिफाई करने की आवश्यकता से छूट दी जाती है, बशर्ते ऐसा कोई उम्मीदवार किसी सरकारी मेडिकल अथॉरिटी से आयोग को एक निर्धारित प्रारूप प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना ही होगा। शारीरिक विकलांगता के कारण उसे टाइपिंग टेस्ट के लिए स्थायी रूप से अनफिट घोषित कर दिया गया हो, ठीक है, उसके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए कि वो वाकई में अनफिट है, वो टाइपिंग टेस्ट है, उसको कुछ छूट मिलती है उसमें। टाइपिंग टेस्ट के लिए उन वीएच उम्मीदवारों को पैसेज डिटेक्टर प्रदान किए जाएंगे जिन्होंने ऑनलाइन आवेदन पत्र में स्क्राइबर का विकल्प चुना है। पैसेज डिटेक्टर आवंटित समय अवधि के भीतर वीएच उम्मीदवारों को दिया गया पैसेज पढ़ेगा, तब स्क्राइबर के लिए पात्र उम्मीदवारों को 5 मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा। इसलिए ऐसे उम्मीदवारों के लिए टाइपिंग टेस्ट की अवधि 15 मिनट होगी। ध्यान दीजिएगा, वैसे 10 मिनट मिलती है लेकिन इसको 5 मिनट का एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा। वास्तविक टाइपिंग टेस्ट से पहले उम्मीदवारों को 10 मिनट का एक डेमो टेस्ट भी मिलेगा। जब आपकी टाइपिंग टेस्ट होगा तो उससे पहले 10 मिनट का आपको डेमो टेस्ट भी कराया जाएगा। यह निश्चित रूप से आयोग द्वारा उठाया गया एक सराहनीय कदम है। इस डेमो टेस्ट के दौरान आप टाइपिंग टेस्ट इंटरफेस को समझ सकते हैं। बहुत से स्टूडेंट होते हैं जो टाइपिंग टेस्ट को समझ नहीं पाते या प्रैक्टिस नहीं किया या उन्होंने मतलब किसी कारणवश, तो वो जब डायरेक्ट बैठते हैं रियल वास्तविक मतलब टाइपिंग टेस्ट में, तो थोड़ा सा मतलब होपलेस या नर्वस हो जाते हैं, तो उनका मतलब इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहता है। तो इसलिए आयोग ने सबसे पहले आपको 10 मिनट का डेमो रखा, ठीक है। और आप लोग क्यों रखा है, इसके पीछे काफी रीजन है। आप लोग चेक कर सके कि आपको जो डेस्कटॉप जो कंप्यूटर मिला है उसका कीबोर्ड बिल्कुल सही है कि नहीं है, उसके सभी की जो है वो काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, माउस जो है वो आपका काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। कहने का मतलब अगर कोई दिक्कत है तो आप अपने इन्विजिलेटर इन्फॉर्म कर सकते हैं कि ये कीबोर्ड की ये की काम नहीं कर रही है, तो इसलिए सर इसको चेंज कर दीजिए, इसलिए डेमो कराया गया था। अब आप सभी लोगों को ये भी बता देता हूँ कि डेमो टेस्ट के बाद आपको 3 मिनट का ब्रेक मिलता है। बाद ही 3 मिनट के ब्रेक के बाद आपका 10 मिनट का ओरिजिनल टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट समाप्त होने के बाद आपको सेल्फ वेरिफिकेशन के लिए 3 मिनट और मिलेगा। टाइपिंग टेस्ट में कोई विशेष वर्ण नहीं दिए जाते हैं, आप सोचो स्पेशल कैरेक्टर नहीं दिए जाते हैं, केवल मूल वर्ण ही दिए जाते हैं। इसलिए टाइपिंग पैराग्राफ कठिन होगा या नहीं, इसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। टाइपिंग टेस्ट के दौरान बैक स्पेस प्रयोग करने की अनुमति है। अगर आपकी कोई गलती हो जाती है, अगर आप पीछे जाना चाहते हैं तो बैक स्पेस कर सकते हैं। यदि आपसे कोई गलती हो गई है तो आप बैक स्पेस का इस्तेमाल कर अपनी गलती सुधार सकते हैं। यदि उम्मीदवार दिए गए समय से पहले एसएससी सीएचएसएल टाइपिंग टेस्ट पूरा कर लेता है तो वे अपने टेस्ट में सुधार कर सकते हैं। दिए गए पैराग्राफ को दोबारा टाइप करने का प्रयास ना करें। टाइपिंग टेस्ट पूरा होने के बाद उम्मीदवारों से कहा जाता है कि वे सभी वर्णों को अपनी अपनी लिखावट में A4 साइज के पेपर शीट पर लिखें और उस पर हस्ताक्षर करके उसे इन्विजिलेटर के पास जमा करें, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आप सभी लोगों को समझना होगा। अब आते हैं स्किल टेस्ट। स्किल टेस्ट क्या है? डेटा एंट्री ऑपरेटर उम्मीदवारों के लिए एसएससी सीएचएसएल स्किल टेस्ट अंतिम चरण होगा। इसकी भाषा अंग्रेजी होगी, मतलब आपको जो भी मैटर टाइप करने को मिलेगा वो केवल अंग्रेजी में मिलेगा। जैसे टाइपिंग टेस्ट में हिंदी और इंग्लिश दोनों थी, लेकिन इसमें केवल इंग्लिश में ही आपको देखने को मिलेगा। और एसएससी सीएचएसएल स्किल परीक्षा केवल क्वालिफाइंग नेचर की है। सीएजी के अलावा अन्य कार्यालयों में डीईओ के लिए जो स्किल टेस्ट होगा उसमें अंग्रेजी में 15 मिनट में एक प्रिंटेड पैराग्राफ टाइप करना होगा, जिसमें लगभग 2000 से 2200 की डिप्रेशन होंगे। आपको अपनी टाइपिंग स्पीड लगभग 30 WPM रखनी होगी। जबकि सीएजी कार्यालयों में डीईओ के लिए जो स्किल टेस्ट होगा, ये सीएजी के अलावा अन्य कार्यालयों के बताया, लेकिन जब सीएजी कार्यालयों में डीईओ के लिए स्किल टेस्ट होगा तो उसमें अंग्रेजी में 15 मिनट में एक प्रिंटेड पैराग्राफ टाइप करना होगा, जिसमें लगभग 3700 से 4000 की डिप्रेशन होगी। आपको अपनी टाइपिंग स्पीड लगभग 54 WPM रखनी होगी, ठीक है।
अब आप सभी लोगों को ये भी बता देता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट स्किल टेस्ट के। जैसे मैंने आपको टाइपिंग टेस्ट की बताए थे, अब सीएचएसएल स्किल टेस्ट के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। प्रत्येक अभ्यर्थी को प्रिंटेड टेक्स्ट दिया जाएगा जिसे कंप्यूटर में टाइप करना होगा। कंप्यूटर में दर्ज किया जाने वाला पैराग्राफ कंप्यूटर की स्क्रीन पर भी प्रदर्शित किया जा सकता है। कोई भी उम्मीदवार पीडब्ल्यूडी सहित जो एसएससी सीएचएसएल की लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण होगा उसे स्किल टेस्ट से छूट नहीं दी जाएगी, क्योंकि स्किल टेस्ट पास करना एक पूर्व परीक्षा है और डेटा एंट्री ऑपरेटर के पद पर नियुक्ति के लिए आवश्यक योग्यता में से एक है। हाँ, लेकिन स्किल टेस्ट के लिए उन वीएच उम्मीदवारों को पैसे डिडक्टर प्रदान किए जाएंगे जिन्होंने ऑनलाइन आवेदन पत्र में स्क्राइबर का विकल्प चुना। पैसेज डायरेक्टर आवंटित समय अवधि के भीतर वीएच उम्मीदवारों को दिया गया पैसेज पड़ेगा तथा स्क्राइबर के लिए पात्र उम्मीदवारों को 5 मिनट का अतिरिक्त समय भी दिया जाएगा। इसलिए ऐसे उम्मीदवारों के लिए स्किल टेस्ट की अवधि 20 मिनट होगी, 5 मिनट एक्स्ट्रा दिया जाएगा। टाइपिंग टेस्ट के दौरान बैक स्पेस प्रयोग करने की अनुमति है। यदि आपसे कोई गलती हो जाती है तो आप बैक स्पेस इस्तेमाल करके उस गलती को सुधार सकते हैं। यदि उम्मीदवार दिए गए समय से पहले एसएससी सीएचएसएल टाइपिंग टेस्ट को पूरा कर लेता है तो वे अपने टेस्ट में सुधार कर सकते हैं। दिए गए पैराग्राफ को दोबारा टाइप करने का प्रयास बिल्कुल ना करें। कुछ लोग होते हैं जो दोबारा टाइप करने का प्रयास करते हैं तो वो फिर गड़बड़ हो जाएगा आपके साथ, क्योंकि उतना समय नहीं है। अब आप सभी लोगों को ये भी बता देता हूँ कि जो त्रुटियां का मूल्यांकन किस तरीके से किया जाता है वो भी मैं आप सभी लोगों के बीच में लेकर आया हूँ। फुल मिस्टेक किस तरीके से मानी जाती है, जैसे निम्नलिखित त्रुटियों को फुल मिस्टेक माना जाता है। जैसे उदाहरण के लिए मैंने एक वाक्य लिखा कि आई एम गोइंग टू मार्केट, ये एक पैसेज में लिखा है। तो आपने क्या किया, टाइप देखो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, जैसे कि मैं यहाँ पर समझा देता हूँ। यहाँ पर अगर आप लोग देख पा रहे होंगे कि ये पैसेज में लिखा हुआ है एक सेंटेंस ही, और आपने क्या किया, आई एम गोइंग मार्केट लिख दिया और टू को स्किप कर दिया। अगर आपने टू को गायब कर दिया तो टाइप करते समय छोड़ा गया मतलब 2 एरर गिना जाएगा। ठीक है, 2 एरर। इसी तरीके से गलत शब्द आकृति की प्रतिस्थापन की प्रत्येक चूक, जैसे यहाँ पर लिख दिया आई विल बी गोइंग टू मार्केट, जबकि दिया क्या था आई एम गोइंग टू मार्केट, तो एम के प्रतिस्थापन के रूप में माना जाएगा और विल बी को 2 त्रुटि की गणना की जाएगी। ठीक है, आपने एम की जगह विल बी कर दिया और एम में कितने 2 वर्ड 2 लेटर है, तो इसलिए इसमें 2 एरर माने जाएंगे। पैसेज में नहीं दिए गए शब्द आकृति के जोड़ने की प्रत्येक चूक, जैसे आई एम गोइंग टू द मार्केट, जैसे इसमें टू के बाद मार्केट लिखा था और आपने दा लिख दिया, तो इसमें क्या 3 त्रुटि काउंट की जाएंगी, 3 त्रुटि। अब अतिरिक्त स्पेस भी एक त्रुटि है, अगर आपने एक्स्ट्रा स्पेस भी दे दिया तो एक त्रुटि कंसीडर की जाएगी। इसी तरीके से हाफ मिस्टेक क्या, देखिएगा मिसिंग स्पेस, आपने इस तरीके से लिखा आई एम गोइंग टू मार्केट, यहां पर आपने स्पेस नहीं दिया गोइंग के बाद, तो इसमें क्या लिखा, एक गलती है, इसमें 7 अक्षर शामिल है, तो मतलब 7 डिवाइड बाई 2 3.5 गलती गिना जाएगी। ठीक है, क्योंकि स्पेस, तो इसमें कितने लेटर है 7, तो इसमें 7 डिवाइड बाई 2 3.5 गलती गिनी जाएगी। स्पेस जोड़ना, जैसे आपने गोइंग में स्पेस दे दिया तो गलती के रूप में माना जाएगा, इसमें 5 अक्षर है तो मतलब 5 डिवाइड बाई 2 2.5 गलती गिनी जाएगी। स्पेलिंग एरर, तो इसमें जैसे आई एम गोइंग टू मार्केट, मार्केट की स्पेलिंग गलत लिखी, तो कितने, अगर आप लोग यहाँ पर इसमें 5 अक्षर है तो 5 डिवाइड बाई 2 तो 2.5 की गलती लिखी जाएगी। इसी तरीके से अगर आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे कैपिटल और स्मॉल वर्ड का गलत उपयोग, यह हिंदी टंकण पर लागू नहीं होगा। ठीक है, बस हाँ ध्यान दीजिएगा, यह हिंदी टंकण पर लागू नहीं होगा। अब जैसे आई एम, एम देखो जो है वो कैपिटल लिख दिया ए एम, तो ए गलती के रूप में गिना जाएगा, इसमें 2 अक्षर है तो 2 शामिल है तो 2 डिवाइड बाई 2 एक गलती गिना जाएगा। उम्मीदवारों की त्रुटियां एक निश्चित प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए जो एसएससी द्वारा तय की गई है। दोनों पदों के लिए प्रतिशत त्रुटि 5% से 7% तक है, इससे अधिक नहीं होना चाहिए। आपको पैसेज किस तरीके से देखने को मिलेगा, तो इस तरीके से मिलेगा, कोई स्पेशल करेक्टर कोई इस तरीके से नहीं दिया जाता, सिंपल आता है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब फोकस है आप लोगों को अपनी टाइपिंग स्पीड प्रैक्टिस करते जाइए, क्योंकि आप लोगों को पता है डेट ऑलरेडी क्लियर है 6 जनवरी, तो आप सभी लोगों के पास समय इतना नहीं है, आप जितना हो सकता है प्रैक्टिस करते रहिए। अगर आपका कोई डाउट है आप मुझसे पूछ सकते हैं, चैनल से जुड़ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप लोगों को नॉलेज मिली है तो बस आज के लिए बस इतना ही अपडेट था। आप सभी लोग अपना वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा, अगर कोई क्वेश्चन है तो उस पर भी वीडियो नेक्स्ट वीडियो बना दीजिए। तो चलते हैं, अपना ध्यान रखिएगा, मस्त रहिएगा, ओके टेक केयर, थैंक यू।